भगवान धन्वंतरी को सादर प्रणाम। आज त्रिभुवन कीर्ति के बारे में थोड़ी और जानकारी दे रहे हैं। उसकी मात्रा वैद्य की सलाह से लेनी है, इसलिए एक ज्ञान के लिए बता रहा हूँ। पहले वीडियो में भी बता दिया था कि अपने वैद्य की सलाह लेना जरूरी है। तो त्रिभुवन कीर्ति की मात्रा एक गोली 3 बार ऐसे होती है। कभी कभी उसकी मात्रा बढ़ जाती है, वो कब कैसे वो बता रहा हूँ। पहले सेक्शन में हमने देखा कि वो सर्दी जुकाम खांसी कफ आदि में बहुत उपयुक्त है। तो आज उसके और उपयोग बता रहे हैं। वो प्रधान उपयोग है, बहुत महत्वपूर्ण उपयोग है, और वो है ज्वर में, मतलब फीवर। अनेक प्रकार के फीवर्स होते हैं, लेकिन उसमें जिसमें कफ का प्राधान्य हो और कभी कभी वात का भी प्राधान्य हो तो भी ये काम करती है। तो कफवात जन्य ज्वर में त्रिभुवन कीर्ति का बहुत उपयोग है। तो थोड़ा आपको आसानी से समझ जाए इसलिए बता देते हैं कि थ्रोट इन्फेक्शंस है, साइनस है, इसमें जैसे सर्दी जुकाम खांसी होती है वैसे फीवर भी आता है, कभी कभी वायरल में भी आता है। तो और 2-3 चीज़ें हैं जहाँ पर त्रिभुवन कीर्ति का उपयोग होता है। वो ज्वर है, फ्लू, इन्फ्लुएंजा, फिर न्यूमोनाइटिस, तो ये भी कफ वात ज्वर हैं, तो उनमें भी बहुत उपयुक्त लाभकारी है। ज्वर के ऊपर इसके असर एलोपैथी के क्रोसिन वर्ग के, पैरासीटामोल वर्ग के जो दवाई है ना, उसके समान ही हो जाता है। मतलब पसीना छूटता है। मैंने जो द्रव्य बताया है उसमें उष्ण तीक्ष्ण द्रव्य है, विषद द्रव्यों को शुद्ध करके यूज़ किया हुआ है। तो फीवर में बहुत उपयुक्त है। अभी हम तो किलो के भाव से यूज़ करते हैं। कितनी केस बताए आपको, लेकिन फिर भी एक केस बता देता हूँ। श्रीमती पंडित जी थी, जो उनका न्यूमोनिया बहुत देर से ठीक नहीं हो रहा था। और आजकल कैसे होता है मालूम है, ये न्यूमोनिया के पेशेंट एडमिट करते हैं ना, तो उनको पूरा एसी रहता है, सेंट्रल एसी। तो सेंट्रल एसी में न्यूमोनिया कैसे ठीक होगा। मेरे एक दोस्त ने कह दिया था कि ये लोग मुझे कोरोना से ठीक करेंगे लेकिन न्यूमोनिया से मार डालेंगे, इतनी ठंडी है यहाँ पर। तो ये हॉस्पिटल मैनेजमेंट ने सोचने की बात है कि हॉस्पिटल एक्वायर्ड न्यूमोनिया आप जानते हैं बहुत है। तो हॉस्पिटल एक्वायर्ड न्यूमोनिया फैलता है, बहुत फैलता है, हमारे देश में भी है, विदेश में भी तो बहुत ज़्यादा है। तो उससे मरने वालों की संख्या भी कम नहीं है। तो त्रिभुवन कीर्ति का यूज़ होना चाहिए। बहुत गंभीर विषय है, नहीं तो मुझे भी व्यंग्य सूझता है, लेकिन मैं केजरीवाल तो हूँ नहीं, इसलिए थोड़ा अपने आप को रोक रहा हूँ। लेकिन यह जो त्रिभुवन कीर्ति है उसका यथायोग्य उपयोग किया जाए तो ये जो एसी की तकलीफ़ है, एसी की वजह से होने वाली तकलीफ़ है। अभी बहुत पेशेंट्स ऐसे भी आते हैं कि उनको ये एसी के कारण सर्दी जुकाम कफ खांसी कभी कभी फीवर भी हो जाता है। तो यह त्रिभुवन कीर्ति से ठीक हो जाते हैं। और भी दवाई होते हैं, उसमें सीतोपलादी चूर्ण है। तो पंडित मैडम का क्या हुआ, ठीक नहीं हो रहा था, तो हमारे यहाँ सीतोपलादी चूर्ण, त्रिभुवन कीर्ति रस, ऐसे कुछ कॉम्बिनेशन हमने बना के दिए और वो जल्द से ठीक हो गई। तो इस प्रकार से ये बहुत प्रभावी है। आप उसका जरूर उपयोग करो, वैद्य सलाह से करो। वो यदि आपको क्लिनिक में बुलाता है जाओ, और यदि कभी कभी ऐसा होता है ना कि ठीक है सिंपल सा है व्याधि, तो वैद्य बता देते हैं कि भाई आप एक गोली 3 बार ले लो, या ऐसे करो वैसे करो। तो यह फीवर्स जो है ना, तो उसमें इसकी मात्रा बढ़ जाती है। हम कभी कभी 2 गोली 3 बार भी देते हैं। इससे स्वेद बहुत छूटता है, नाड़ी की गति पे परिणाम हो जाता है, इसलिए इसको बहुत सावधानी से यूज़ करो। ठीक है, आज के लिए इतना ही काफ़ी। धन्यवाद।